वेलकम दोस्तों, फिर से न्यू वीडियो ओनली फॉर एसी टेक्नीशियन के लिए। इसके लिए है जो नोज़ल आपने स्टार्टिंग में देखा है और अभी भी जो देख रहे हैं आप, ये बड़े काम की चीज़ है फॉर इंडोर और टू आउटडोर। जो सर्विसिंग करते हैं हम कॉइल की, तो उसमें कैसा रहता है, अपने जो जेट पम्प रहते हैं तो वो उसमें जो नोज़ल रहता है स्टार्टिंग में लगा हुआ, तो वो कैसा है ना, उसको बार बार एडजस्ट करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने 3 ऐसे नोज़ल लिया है जो आउटडोर वॉशिंग में भी काम में आने वाले, इंडोर में भी काम में आने वाले हैं। तो बाय करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, बाय करिए।